गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट न्यू चैप्टर विच बिलोंग्स टू फिजिक्स एंड द नेम ऑफ द चैप्टर इज़ मोशन। इन दिस चैप्टर वी विल डिस्कस अबाउट द मूविंग ऑब्जेक्ट्स एंड सम रिलेटेड टर्म्स। द टॉपिक्स विच वी हैव टू कवर इन दिस लेक्चर आर मोशन एंड रेस्ट, डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट, uniform motion, non-uniform motion, then we will talk about speed, velocity and acceleration. So let us start. What is motion and rest? Now see, there is a ball. This ball is stationary. There is a car. It is again stationary. And a person is there. Now the in first case, ball is at rest with respect to stationary man, and now the car is also at rest with respect to stationary man. Now the ball is moving with respect to stationary man, and this car is moving with respect to stationary man. Then can we may define motion. An object is said to be in motion if it changes its position with respect to its surroundings and with time. That means if any object changes its place with time, then we say that it is in motion. कोई भी object जब time के साथ अपनी place को change करता है तो हम कहते हैं कि ये motion में है। और किसके रिस्पेक्ट में चेंज करेगा? सराउंडिंग्स, आसपास के रिस्पेक्ट में। अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तब हम कहते हैं कि ये मोशन में है। एग्जांपल्स ऑफ मोशन, अ मूविंग कार, बस, ट्रेन, क्रिकेट बॉल एंड एक्सेट्रा। ऑल द प्लैनेट्स रिवॉल्विंग अराउंड द सन। द मॉलिक्यूल्स ऑफ अ गैस इन मोशन अबाउट above 0 Kelvin, that means 0 Kelvin is a temperature, lowest possible temperature. Above this temperature, all gas molecules are in motion. Therefore, these are the some examples of motion. You can have more examples. You may think about some other examples of motion, such as moving ball, moving car, running athlete, and so many. Now, how can we define rest? An object is said to be at rest if it does not changes its position with respect to its surroundings and with time. That means if object is stationary and it is not changing its place with time, then we may say that it is at rest. Now we will see some examples of rest. Mountains, buildings, you may add trees. Then rest and motion are relative terms. That means relative means they are something dependent to each other. Two objects may be at rest with respect to each other, but they may be moving with respect to surroundings. Suppose you and your friend are running together and you both are running together, then definitely with respect to each other you both are stationary, but with respect to other persons or with respect to road you are in motion. Let us see. An object which is at rest can also be in motion simultaneously. That means koi object agar rest mein hai तो वो साथ के साथ मोशन में भी हो सकता है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, आप और आपकी फ्रेंड एक ही साथ दौड़ रहे हैं तो आप दोनों एक दूसरे के रिस्पेक्ट में आगे या पीछे नहीं जाते हैं, साथ साथ जाते हैं। दैट मीन्स आप दोनों एक दूसरे के रिस्पेक्ट में रेस्ट में हैं। लेकिन रोड या जहाँ पर आप जिस सर्फेस पर आप मूव कर रहे हैं उसके रिस्पेक्ट में, आसपास के ट्रीज़ के रिस्पेक्ट में, बिल्डिंग्स के रिस्पेक्ट में आप मूव कर रहे हैं, तो आप साथ साथ स्टेशनरी भी हैं और मोशन में भी। स्टेशनरी कब है? एक दूसरे के रिस्पेक्ट में। और मोशन में कब है?
आप ग्राउंड या अदर स्टेशनरी ऑब्जेक्ट्स के रिस्पेक्ट में। इसी तरीके से आप एक और एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे बस में बहुत सारे पैसेंजर्स बैठे रहते हैं, सभी पैसेंजर्स एक साथ बैठे हैं तो वो एक दूसरे के रिस्पेक्ट में रेस्ट में हैं, लेकिन अगर बाहर से कोई पर्सन देखता है तो वो डेफिनेटली क्या कहेगा कि बस में जितने भी पैसेंजर्स हैं वो मूव कर रहे हैं। तो किसी के लिए आप मोशन में हैं और किसी के लिए आप रेस्ट में हैं, और ये बात यही समझाना चाह रहा है कि दे आर टू ऑब्जेक्ट्स, एन ऑब्जेक्ट विच इज़ एट रेस्ट कैन ऑल्सो बी इन मोशन। आप एक ही समय पर रेस्ट और मोशन दोनों में रह सकते हैं, और इसीलिए रेस्ट और मोशन को रिलेटिव कहा जाता है। नाउ मोशन एंड रेस्ट आर रिलेटिव टर्म्स, इसको और अच्छे से समझते हैं। सपोज अ पर्सन इज़ देयर, कार इज़ देयर, नाउ द कार इज़ इन मोशन विद रिस्पेक्ट टू पर्सन, सेकेंड कार इट इज़ अगेन इन मोशन, नाउ बोथ द कार्स आर देयर, बोथ आर एट रेस्ट। सी आपने देखा कि दोनों कार एक साथ मूव कर रही हैं, तो पर्सन के रिस्पेक्ट में दोनों कार तो मूव कर रही हैं, लेकिन एक दूसरे के रिस्पेक्ट में दोनों कार्स रेस्ट में हैं। इसी तरीके से मोशन एंड रेस्ट आर रिलेटिव टर्म्स, इसको और ईजिली समझा जा सकता है इस एग्जाम्पल से। ये सन दिखाया गया है येलो कलर से, और अर्थ अपने एक्सेस पे मूव कर रही है, अपने ऑर्बिट पे मूव कर रही है, और एक्सेस के अबाउट रोटेट भी कर रही है। अब देखिए, आपने पीछे के जितने भी एग्जांपल्स देखे, चाहे वो बॉल हो, कार हो, और सारी की सारी चीज़ें मैन के रिस्पेक्ट में मूव कर रही थी, लेकिन अगर पर्सन या मैन अर्थ पे है तो द मैन इज़ स्टैंडिंग ऑन द अर्थ एंड द अर्थ इटसेल्फ मूव्स अराउंड द सन एज वेल एज रोटेट्स अबाउट इट्स ओन एक्सेस। तो अर्थ अपने एक्सेस के अबाउट रोटेट भी कर रही है और मूव भी कर रही है, जैसे आप ग्राफिक्स में देख रहे हैं। जब ऐसा होगा तो अर्थ पे जितनी भी चीज़ें हैं वो भी रोटेट करेंगी और मूव करेंगी। तो अगर स्पेस से आप देखें तो पर्सन, कार्स, बॉल और कोई भी ऑब्जेक्ट जो अर्थ पे है वो एक कंटिन्यूस मोशन में है, लेकिन अगर आप अर्थ के रिस्पेक्ट में देखें तो एक जगह पर्सन जो है रेस्ट में था, बॉल भी रेस्ट में थी, कार भी रेस्ट में थी, कुछ देर बाद बॉल मूव करी, फिर कार भी मूव हुई, दोनों कार एक साथ मूव हुई, तो उनकी मोशन अगर है तो वो अर्थ के रिस्पेक्ट में है। एंड आई होप कि अब ये क्लियर होगा कि मोशन और रेस्ट रिलेटिव कैसे हैं, क्योंकि किसी एक चीज़ के रिस्पेक्ट में एक कंडीशन में ऑब्जेक्ट मोशन में है और किन्हीं दूसरे कंडीशन में वही ऑब्जेक्ट रेस्ट में भी है। मैन इज़ एट रेस्ट विद रिस्पेक्ट टू अर्थ बट इज़ रोटेटिंग एंड रिवॉल्विंग अराउंड द सन। स्पेस के रिस्पेक्ट में पर्सन मोशन में है लेकिन अर्थ के रिस्पेक्ट में रेस्ट में है। दैट इज़ वाई मोशन एंड रेस्ट आर रिलेटिव टर्म्स। नाउ रेफरेंस पॉइंट और ओरिजिन। जब कभी भी आप मोशन को डिफाइन करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, तो कोई भी ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो उसके मूव करने के प्लेस को, कि कहाँ से कहाँ तक मूव किया है, कितनी जल्दी मूव किया है, इन सब चीज़ों को फाइंड आउट करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे पास एक कोई पॉइंट हो, फिक्स पॉइंट, जहाँ से आप डिस्टेंस मेज़र कर सकें कि कितना दूर वो गया है। तो इन सब चीज़ों को बताने के लिए हमें एक रेफरेंस पॉइंट लेना पड़ता है। दैट रेफरेंस पॉइंट इज़ अ फिक्स पॉइंट, इट इज़ ऑल्सो नोन एज ओरिजिन। क्या रेफरेंस पॉइंट्स हो सकते हैं? While describing motion, we use reference point or origin with respect to which the motion of the other bodies are observed. जिसके रिस्पेक्ट में बॉडीज़ की मोशन को ऑब्जर्व किया जाता है। जैसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि आप अपने घर से स्कूल के लिए आ रहे हैं या घर से मार्केट के लिए जा रहे हैं, तो आप अपने घर को रेफरेंस पॉइंट मान सकते हैं, और जब आप मूव करेंगे तो आपके दिमाग में ये थॉट आता है कि मैं अपने घर से अब इतना दूर हूँ, अब मैं मार्केट में पहुंचने वाला हूं। जब आप वापस आते हैं तो भी आप रेफरेंस पॉइंट घर को लेते हैं कि अब मुझे इतना टाइम लग, अब मैं घर के पास हूं, अब मैं घर से इतना दूर हूं, तो घर को आप रेफरेंस पॉइंट ले सकते हैं। इसी तरीके से अगर कोई ऑब्जेक्ट कहीं ग्राउंड में आप मूव कर रहे हैं, और ग्राउंड में अगर आप मूव कर रहे हैं तो ग्राउंड में भी किसी भी पॉइंट को, एक पॉइंट को आप फिक्स कर सकते हैं कि यह रेफरेंस पॉइंट है। सपोज़ आप फुटबॉल खेल रहे हैं
और आप बॉल को एक गोल पोस्ट से दूसरे गोल पोस्ट तक ले जाना चाहते हैं तो आप गोल पोस्ट को भी रेफरेंस पॉइंट कंसीडर कर सकते हैं. नाउ इन द प्रीवियस एग्जांपल अ मैन इज़ एट रेस्ट. अ मैन एट रेस्ट इज़ यूज्ड एज रेफरेंस पॉइंट और ओरिजिन. वी कैन यूज़ एनी ऑब्जेक्ट एज रेफरेंस पॉइंट. फॉर एग्जांपल अ कार एट रेस्ट और इन मोशन कैन बी यूज्ड एज रेफरेंस पॉइंट. जो एग्जांपल्स मैंने दिए वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं. नाउ व्हेन यू ट्रैवल इन अ बस और ट्रेन यू कैन सी द ट्रीज बिल्डिंग्स एंड द पोल्स मूविंग बैक एंड टू अ ट्री यू आर मूविंग फॉरवर्ड एंड टू अ ट्री यू आर मूविंग बैक. बोथ यू एंड ट्री कैन सर्व एज रेफरेंस पॉइंट बट मोशन कैन नॉट बी डिस्क्राइब विदाउट रेफरेंस पॉइंट. आप अपने आप को भी रेफरेंस पॉइंट ले सकते हैं और आप ट्रीज़ को भी रेफरेंस पॉइंट ले सकते हैं. यानी अगर ट्री के रिस्पेक्ट में है तो आप ट्री से दूर जा रहे हैं और अगर आप अपने रेफरेंस में लें तो ट्री आपसे दूर जा रहा है, ऐसा समझा जा सकता है. नाउ मोशन इन अ स्ट्रेट लाइन. ऑब्जेक्ट्स जब मूव करते हैं तो सिंपलेस्ट आइडिया और सिंपलेस्ट वे है मूव करने का कि ऑब्जेक्ट्स एक स्ट्रेट लाइन के अलॉन्ग मूव करें. और इस टाइप की मोशन को रेक्टिलिनियर मोशन भी कहते हैं आप. देन अगर कोई ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है तो हम इसको ऐसे समझ सकते हैं. द मोशन ऑफ अ बॉडी मे टेक प्लेस इन वन डायमेंशन दैट इज़ इन अ स्ट्रेट लाइन. दिस कैन बी रिप्रेजेंटेड ग्राफिकली बाई प्लॉटिंग अ ग्राफ बिटवीन द पोजिशन ऑफ द बॉडी एंड द टाइम टेकन बाई इट. दिस इज कॉल्ड पोजिशन टाइम ग्राफ. Now this is number line. Just like number line, there is a point 0 and there are the marks 10, 20, 30, 40, 50, 60 and so on to right side and towards left minus 10, minus 20, minus 30. Now the distance measured to the right side of this line, to the right side of the origin, that is 0 of the position axis is taken positive and the distance measured to the left of the origin is taken as negative. The origin of for position can be shifted to any point on the position axis. ज़रूरी नहीं है कि आप 0 को ही origin लें. आप 10 को, 30 को, 40 को या minus 10 या minus 30 इनको भी origin consider कर सकते हैं. Now the distance between two points on position axis is not affected due to the shift in the origin of the position axis. अगर आपने जो है कोई position change कर दिया origin का तो दो specific points के बीच का जो distance है वो change नहीं होता है. जैसे आपने initial point 20 लिया, final point आपने 50 लिया और origin आपने रखा 0, तो distance अगर निकालना चाहें तो पहले आप 20 mark पे थे, बाद में आप 50 mark पे चले गए, तो कितना मूव किया आपने, 50 माइनस 20 30. अगर आप यही ओरिजिन माइनस 10 पे कर दें तो अब डिस्टेंस आप कहाँ से मेज़र करेंगे, माइनस 10 से, माइनस 10 से 50 तक, फिर माइनस 10 से 20 तक डिफरेंस निकालिए तो फिर से डिफरेंस आपका 50 माइनस 20 30 ही आएगा. नाउ व्हाट इज़ डिस्टेंस एग्जैक्टली. इट इज़ Distance traveled by a body is the actual length of the path covered by it irrespective of the direction in which the body travels. For example, अगर आप अपने घर से अपने फ्रेंड के घर पे जाते हैं तो जिस रास्ते से अपने फ्रेंड के घर पे आप गए उस रास्ते की जो टोटल पाथ आपने जो पाथ आपने लिया उस पाथ की लेंथ को आप डिस्टेंस कहेंगे. और किस डायरेक्शन से गए ये मैटर नहीं करता है. सपोज़ एक एग्जांपल लेते हैं. एक पर्सन है, ये ईस्ट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, कुछ टर्न किया इन्होंने और एक अलग डायरेक्शन में मूव किया, पहले 5 बाद में 2, तो टोटल कितना होना चाहिए डिस्टेंस ट्रेवल, 5 प्लस 2 7 किलोमीटर्स. एक और एग्जांपल ऐसे ही लेते हैं,
पर्सन ने मूव करना शुरू किया और 5 किलोमीटर्स तक ये जो है ईस्ट डायरेक्शन में आए, फिर टर्न होके बैक टर्न किया और वापस आ गए, और जहाँ से स्टार्ट किया था वहीं पर आकर रुक गए। तो 5 किलोमीटर जाना और 5 किलोमीटर आना, टोटल कितना हुआ? 10 किलोमीटर्स। आई होप डिस्टेंस की कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगी कि आप जिस भी रास्ते पर जाते हैं उस रास्ते की कितनी लेंथ है, दैट लेंथ इज नोन एज डिस्टेंस। नाउ डिस्प्लेसमेंट, सपोज डिस्प्लेसमेंट ऑफ अ बॉडी इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन इट्स इनिशियल पोजिशन एंड फाइनल पोजिशन अलॉन्ग विद डायरेक्शन। किन्हीं भी दो पॉइंट्स पे अगर ऑब्जेक्ट है, इनिशियली पॉइंट ए पर है, फाइनली पॉइंट बी पर है, तो जब वो एक पॉइंट से स्टार्ट करके किसी दूसरे पॉइंट तक पहुंचता है तो फर्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट को मिलाने वाली जो स्ट्रेट लाइन होगी, दैट इज़ नोन एज डिस्प्लेसमेंट। देखते हैं ये पर्सन मूव करते हुए 5 किलोमीटर्स, देन टर्न किया आगे 2 किलोमीटर्स। इनिशियल पॉइंट को फाइनल पॉइंट से मिलाइएगा, जहाँ से स्टार्ट किया था वो पॉइंट ध्यान रखिए और जहाँ पर पहुँचे हैं ये। नाउ दिस थर्ड साइड ऑफ द ट्रायंगल इज डिस्प्लेसमेंट, और आप देख सकते हैं कि ये इनिशियल यानी शुरू वाली पोजीशन और फाइनल यानी लास्ट वाली पोजीशन, दोनों पोजीशन को सीधे स्ट्रेट लाइन से मिला दिया आपने, एंड दैट लेंथ इज डिस्प्लेसमेंट, एंड इट इज़ इन फैक्ट द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन द टू पोजीशंस। और इसको आप जब मेजरमेंट लेंगे देन द डिस्प्लेसमेंट कम्स एज 6.57 किलोमीटर्स। ज्योमेट्री की हेल्प से ये निकाला जा सकता है। दूसरा एग्जांपल देखते हैं। नाउ द पर्सन इज़ मूविंग इन राइट टूवर्ड्स राइट साइड एंड टर्न्स अराउंड, और फिर से अपनी पुरानी पोजीशन पे आ गए, यानी जहाँ से शुरू किया था वहीं पर आ गए। तो 5 किलोमीटर जाना, 5 किलोमीटर आना, लेकिन इनिशियल और फाइनल पोजीशन दोनों कॉन्साइड कर गई, यानी एक ही है, तो पर्सन एक्चुअल में मूव ही नहीं किया। आप ये कहेंगे कि इनिशियल और फाइनल के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, तो इनिशियल ही फाइनल है इसलिए इनका डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो होगा। और अगर ये पर्सन लेफ़्ट डायरेक्शन में और आगे बढ़ते स्ट्रेट लाइन में, तो इनका डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव भी हो सकता था। सपोज़ ये जो है इनिशियल पोजीशन से लेफ़्ट में 2 मीटर और बढ़ जाते तो डिस्प्लेसमेंट कितना होता? -2 मीटर। तो आप यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट समझ सकते हैं कि डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव भी हो सकता है, ज़ीरो भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। थोड़ा इसे और एक्सप्लेन करते हैं। एक बॉल पास फॉलो किया बॉल ने ए सी बी, और अगर आप ए और बी को डायरेक्ट मिला दें तो ए सी बी जो कर्व्ड पाथ है ये एक्चुअल लेंथ ऑफ द पाथ है, इसको आप डिस्टेंस कहेंगे, लेकिन ए और बी को डायरेक्ट मिलाने वाली जो लाइन है उसको आप डिस्प्लेसमेंट कहेंगे। और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं बता रहा हूँ आपको कि ए और बी को मिलाने में केवल एक ही लाइन आप ड्रॉ कर सकते हैं, तो ये एक ही डायरेक्शन हो सकती है ए से बी की तरफ, इसलिए डिस्प्लेसमेंट में डायरेक्शन होती है और डिस्टेंस में कोई भी डायरेक्शन नहीं है। डिस्प्लेसमेंट के बारे में कुछ पॉइंट्स हैं, देखते हैं क्या है ये। द डिस्प्लेसमेंट इज़ अ वेक्टर क्वांटिटी। एक्चुअल वेक्टर क्वांटिटीज होती क्या हैं? ऐसी फिज़िकल क्वांटिटीज़ जिनमें डायरेक्शन होती है और मैग्नीट्यूड भी होता है। मैग्नीट्यूड मीन्स किसी भी फिज़िकल क्वांटिटी की वैल्यू। जैसे आपने किसी को डिस्प्लेसमेंट की बात करूं अगर आप, तो 5 मीटर 5 वैल्यू हो गई, मीटर बता रहा है कि ये डिस्प्लेसमेंट है, और अगर उसमें आप डायरेक्शन ऐड कर देंगे तो एक फिक्स डायरेक्शन जब आप ऐड कर देते हैं तो 5 मीटर को आप डिस्प्लेसमेंट कहेंगे, और जब 5 मीटर में डायरेक्शन नहीं होगी तब ये डिस्टेंस होगा। और जिन क्वांटिटीज़ में डायरेक्शंस होती हैं उन्हें वेक्टर्स कहते हैं, तो डेफिनेटली डिस्प्लेसमेंट में डायरेक्शन है इसलिए ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। और डिस्प्लेसमेंट की यूनिट क्या होगी? लेंथ की यूनिट जैसे ही होगी।
The displacement of an object in a given time interval can be positive, zero or negative. ये अभी मैंने explain किया था आपको. Now the actual distance travelled by an object in a given time interval can be equal to or greater than the magnitude of the displacement. That means distance or displacement को अगर आप compare करें तो distance हमेशा displacement से बड़ा होगा या फिर displacement के equal होगा. Distance कभी भी displacement से छोटा नहीं हो सकता है. It is either greater than or equal to displacement. The displacement of an object between two points does not tell exactly how the objects actually moved between those points. ये बहुत simple सा concept है. जैसे अगर आप A, C, B की बात करें तो आपको पता चल रहा है कि किस पाथ से ऑब्जेक्ट ए से बी तक गया है. लेकिन अगर केवल डिस्प्लेसमेंट होता तो ए से बी तक पहुंचने के बाद आप नहीं बता सकते हैं कि ऑब्जेक्ट किस पाथ से गया है. द डिस्प्लेसमेंट ऑफ अ पार्टिकल बिटवीन टू पॉइंट इज़ अ यूनिक पाथ विच कैन टेक द पार्टिकल फ्रॉम इट्स इनिशियल टू फाइनल पोजिशन. मैं इसको अभी एक्सप्लेन किया मैंने कि ए और बी को मिलाने वाली केवल एक ही लाइन हो सकती है और एक ही लाइन होने का मतलब है यूनिक. तो डिस्प्लेसमेंट हमेशा यूनिक होगा किन्हीं दो पोजीशंस के लिए. द डिस्प्लेसमेंट ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज़ नॉट अफेक्टेड ड्यू टू द शिफ्ट इन द ओरिजिन ऑफ द पोजीशन एक्सिस. और अगर आप जो है ओरिजिन पोजीशन एक्सिस का चेंज कर देते हैं तो डिस्प्लेसमेंट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है. आप डिफरेंसेस देख लेते हैं डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में. फर्स्ट, डिस्टेंस इज अ स्केलर क्वांटिटी एंड डिस्प्लेसमेंट इज़ अ वेक्टर क्वांटिटी. स्केलर क्वांटिटीज वो होंगी जिनमें कोई भी डायरेक्शन नहीं होती है, केवल मैग्नीट्यूड होता है. और वेक्टर वो क्वांटिटीज हैं जिनमें मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शंस भी होती हैं. सेकेंड पॉइंट, displacement traveled by a moving body cannot distance traveled by a moving body cannot be zero. Distance zero नहीं हो सकता है लेकिन displacement zero भी हो सकता है, even negative भी हो सकता है और positive भी हो सकता है. एक और difference आप इसमें add कर सकते हैं, distance की definition और displacement की definition. जैसे distance के column में आप लिख दें it is length of actual length of path taken by object, or displacement में shortest distance between the two points. तो ये third आपका difference बन जाएगा. Scalar quantities मैं बता चुका हूँ आपको क्या होती हैं. इसी तरीके से examples scalar quantities के देख लीजिए, length, mass, time, speed, energy and so many others. और भी बहुत सारी होती हैं. Vector already discussed and examples of vector quantities. एक अभी आपने displacement पढ़ा, इसके अलावा velocity इसी chapter में पढ़ेंगे, acceleration भी, momentum and force next chapter में आप इनके बारे में पढ़ेंगे.